लाई नहीं है सर, उड़ा नहीं कर सकता। किस वजह से? अगर मैं इसकी वैल्यू पे जाऊंगा, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी भाई पैरट लवर, काली रोड, रावलपिंडी, इस्लामी भाई बर्ड शॉप। ऑनलाइन केजेस मंगवाने के लिए पूरे पाकिस्तान से रब्ता करें। बर्ड्स, केजेस, बॉक्सेस, एक्सेसरी घर बैठे आप अभी ऑर्डर करें और अपनी पसंद का जो साइज आपकी रिक्वायर्ड है, डिमांड है, वो आपको इंशाल्लाह ऑनलाइन आपके घर की दहलीज पे मिलेगा इंशाल्लाह। तो नंबर नोट फरमा लें, 0322526111 0322526111। मिलते हैं अगली नई वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।